जमशेदपुर में गुरुवार को दिन भर उमस और तेज गर्मी से लोग परेशान रहे, लेकिन शाम होते होते मौसम ने अचानक करवट ली। आसमान में बादल छाने के बाद तेज हवाओं के साथ कई इलाकों में बारिश शुरू हो गई, जिससे लोगों को गर्मी से काफी राहत मिली है। बारिश और तेज हवा के कारण तापमान में गिरावट दर्ज की गई है और मौसम सुहावना हो गया है। हालांकि अचानक आई तेज हवा से कुछ स्थानों पर पेड़ों की डालियां टूटने और आवागमन प्रभावित होने की भी आशंका बनी रही। शाम के समय बाजारों और सड़कों पर निकले लोगों को बारिश से बचने के लिए इधर उधर शरण लेनी पड़ी। मौसम में आए इस बदलाव से किसानों और आम लोगों ने राहत की सांस ली है। मौसम विभाग के अनुसार अगले कुछ दिनों तक बादल छाए रहेंगे और साथ में हल्की और मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है।